अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। आज हम बात करेंगे इनके बारे में कि ये क्या चीज़ें हैं। यहाँ पे मैंने लिख भी दिए हैं यहाँ पर लाइन में कि क्या क्या ये बातें हैं, मतलब कि इनको हम किस नाम से पुकार सकते हैं। ठीक है, ये होता है सख्ता, ये है हमारे पास ख़त्मा और ये है सवालिया निशान। ये कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल होते हैं आज हम बात करते हैं। सख्ता वहाँ पे इस्तेमाल होता है जब जुमले के अंदर वक्फ़ा आए, थोड़ा सा वक्फ़ा आता है, वहाँ पे ठहरा जाता है और फिर आगे जाके हमें हमारा जुमला जो होता है वो पूरा हो जाता है। जैसे यहाँ पर, और यहाँ एक इसकी एक ये भी निशानी है कि एक जुमले में ज़्यादा चीज़ों का नाम होता है। जैसे कि यहाँ पर है दरख्त पर चिड़िया, चिड़िया के बाद सख्ता आएगा। कबूतर, कबूतर के बाद सख्ता आएगा। और उसके बाद और कौवे बैठे हैं, ज़्यादा चीज़ें आगे, ज़्यादा जानवरों के नाम आगे, तो सख्ता हम लोग यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं। इसी के साथ यहाँ पर हमारे पास है ख़त्मा। ख़त्मा में हम जब जुमला एक होता है उसको ख़त्म करते हैं, मतलब कि पूरा कर देते हैं। ख़त्म जब हो जाता है तो उसके आगे हम लोग यहाँ पर ख़त्मा लगा देते हैं, इस तरह। ठीक है, उसके बाद जैसे कि मेरी अम्मी ने खाना पकाया है, बस इसके आगे अगर कोई बात नहीं है तो ये जुमला हम लोगों ने ख़त्म कर दिया। अगर और जुमला बढ़ता तो हम लोग उसको बढ़ा देते आगे, लेकिन इतना ही था। ठीक है, सवालिया निशान में हम लोग सवाल पूछते हैं। जैसे कि मैंने आपसे सवाल किया, तुम क्या कर रहे थे, तुम क्या कर रही हो, तुमने खाना खाया, ये सब सवाल होते हैं। ठीक है, तो वहाँ पर हम ये सवालिया निशान लगाते हैं, मतलब कि ये जो हमारा सिंबल होता है सवालिया, ठीक है, इसको यूज़ करते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी वीडियो से जो है हेल्पफुल होंगी। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को फॉलो करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।